वेलकम बैक टू माय चैनल। जय श्री राम मेरे प्यारे भाइयों को। मैं आज ये इन्फिनिक्स Y4 Max का साउंड टेस्टिंग कराने वाला हूँ। ये देखिए इन्फिनिक्स Y4 Max और इसका साउंड हम आपको सुनाने वाले हैं। ये कुछ ऐसा आउटपुट है कि उठा लेता हूँ। यहाँ पे इसका है साउंड, यहाँ पे है डॉल्बी एटम है। तो कुछ ऐसा इसका साउंड है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।